किया है कि बाबा आपको हमारे घर आना है, रुद्राक्ष बाबा आपको हमारे घर पे आना है। पति पत्नी अपने घर पे आ गए। 5 मिनट दरवाजे पे दस्तक लगी। गृहपति ने द्वार खोला तो सत्य से लदे हुए भगवान रुद्राक्ष बाबा का दर्शन हुआ। शिव स्वरूप भगवान रुद्राक्ष, परम मंगल मूर्ति दिखने वाले भगवान रुद्राक्ष अपने घर में आए, जिसके साथ शांति, दया, करुणा, प्रेम, सफलता सबको ले आए। मगर पीछे और भी तो खड़े हुए थे, सफलता और समृद्धि। उनके पीछे वो दोनों महाशय भी अंदर आ गए। तो तब गृहपति ने कहा कि हमारी कंडीशन तो ऐसी थी कि 3 में से एक ही आएगा। तब रुद्राक्ष बाबा ने कहा, शिव स्वरूप ऐसे बाबा ने कहा, सत्य स्वरूप बाबा ने कहा कि मैं सत्य, रुद्राक्ष, शिव और करुणा हूं। यदि जिसके जीवन में, जिसके घर में रुद्राक्ष का, शिव का, कल्याण का, सत्य का प्रवेश हो जाता है, उसके जीवन में सफलता और समृद्धि ऐसे ही चली जाती है। बाय वन गेट टू फ्री। यदि आप अपने जीवन में सत्य और श्रद्धा को, सबूरी को, ईश्वर को, रुद्राक्ष को अपने जीवन में ले आते हैं तो सफलता के लिए, समृद्धि के लिए आपको बहुत भागना नहीं पड़ेगा। तो हमारे जीवन में रुद्राक्ष का प्रवेश हो जाए। आरती के बाद थोड़ी बातें हम रुद्राक्ष के बारे में करेंगे। 7 बजे आरती होने वाली है। तो यहाँ पधारे हुए सभी श्रोताओं को मैं खूब खूब साधुवाद देता हूँ। और विशेषतः महेश्वरी महासभा के सभी सदस्य, मैं तो महेश्वरी समाज भारत से बहुत अच्छी तरह जुड़ा हुआ हूँ। श्रद्धेय रामपाल स्वामी हमारे परम सखा है, स्नेही है। और इस कथा के जो निमित्त बने हैं, भाई जी अरुण जी मुंद्रा, बहन नीता जी, और निमित्त के पीछे जो और निमित्त बने उनके मित्र धीरज जी, राठी, दीपा और हमारे रामेश्वर लाल जी काबरा जी, उन सभी को मैं यहाँ याद करता हूँ। और आगे का जो शिष्टाचार होंगे वो बताएंगे। बाद में आरती पूर्ण होने के बाद थोड़ी बार हम रुद्राक्ष के बारे में याद जैसे कहेंगे ऐसी सत्संग थोड़ी चलाएंगे। मगर एनर्जी सिटी में, वास्तविकता में एनर्जी है। भगवान राधा कृष्ण की मर्जी होगी तो अगले साल यही रुद्राक्ष कथा को थोड़ा लंबा करके बाबा की मर्जी रहेंगे तो आएंगे। बाकी बलियासी केवल ईश्वर इच्छा, ईश्वर की इच्छा बलवान होती है। 1 मिनट भगवान का नाम बात चल रही थी कि मुंह में से भगवान का नाम लेते हैं तो हमारा पाप निकलता है। मगर आपने नहीं पूछा कहाँ जाता है। बगल में बैठे हैं और नहीं गाते हैं तो उनके मुंह में चला जाए। श्री राधे गोविंद भज मन श्री राधे, श्री राधे गोविंद भज मन श्री राधे। ओ श्री राधे जय जय राधे, श्री राधे जय जय राधे। ओ श्री राधे जय जय राधे, ओ श्री राधे जय जय राधे। कृष्ण कन्हैया लाल की जय। जैसा गुरुजी ने कहा कि कथा के बाद हमको ये कहना है कि आप लोगों को कथा का लाभ हुआ होगा। तो इस कथा का लाभ आप लोगों के साथ मुझे भी बहुत ज़्यादा हुआ है। इस कथा का जो सुविचार है, यत्र नारीस्तु पूजन्ते गमन्ते तत्र देवता शोचन्ति जामयो तत्र विनश्यति तत्फला। तो जो दीपा राठी, जो माय ब्रदर्स वाइफ, और मीता, इन लोगों की बात हुई। मीता माय बेटर हाफ। I haven't told who is the best half. She is only my better half. That's what I told. So
तो इन लोगों के आपसी बातचीत से हुआ, और जब मुझे याद हुआ कि गुरुजी ने शिव कथा 5 दिन की मेवाड़ एरिया में की और वहाँ लगभग 1 लाख लोग पधारे, और गुरुजी का रुद्राक्ष के ऊपर जो विशेषज्ञ ज्ञान है, जहाँ गुरुजी ने विश्व में फर्स्ट एवर रुद्राक्ष कथा एरिजोना में शुरू की, तो गुरुजी एक सोच है, एक स्वयं एक स्वरूप है जिनको रियली हम पूजनीय स्वरूप कह सकते हैं। मैं गुरुजी के सम्मान के लिए मैं आमंत्रित करूंगा सर्वप्रथम श्री रमेश जी भूतड़ा। श्री रमेश जी भूतड़ा, माइक खोल रमेश जी भूतड़ा ह्यूस्टोनियन, तो कोई परिचय की जरूरत नहीं है ह्यूस्टन में। और मैं गुरुजी से आग्रह करूंगा कि गुरुजी अपनी ब्लेसिंग्स मैं आमंत्रित करूंगा। जब यह सुविचार आया तो श्री किशोर जी लोहिया, जो माहेश्वरी महासभा नॉर्थ अमेरिका के प्रेसिडेंट भी हैं और वैसे भी बहुत एक यूएस में एक्टिव सोशल ह्यूमन बीइंग, मैं आग्रह करूंगा लोहिया जी से कि वो गुरुजी का माल्यार्पण द्वारा स्वागत करें। So the overall guidance about the program, I will now invite the well-known Hindu figure of Houston, श्री विजय जी परोट, जिन्होंने समय समय पर प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष गाइडेंस देके और सुविचार को आगे बढ़ाया। मैं आग्रह करूंगा श्री